बहुत से पेरेंट्स मेरे पास ये शिकायत लेके आते हैं कि हमारे बच्चे को बहुत टाइम से कफ है, सर्दी हो रही है और हमें बार-बार डॉक्टर के चक्कर काटने पड़ रहे हैं और जो एलोपैथिक मेडिसिन है उनसे उनको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो आज मैं आपके साथ में ऐसी ही एक रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जो आप अपने बच्चे को 3 या 4 दिन तक दीजिए और उसके रिजल्ट्स आपको खुद ही देखने को मिल जाएँगे। सबसे पहले आपको लेना है तेज पत्ता, लौंग, काली मिर्च, उसके बाद में आपको लेना है अजवाइन, फिर हल्दी, अदरक, ब्लैक सॉल्ट, अपना गुड़ लेना है और फिर उसके बाद तुलसी पत्ते और इसको अच्छे से बॉईल करना है जब तक ये आधा ना हो जाए। वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कुछ ऐसी ही हेल्दी अपडेट्स के लिए।